أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. मैं आप तमाम अहबाब को आज की कुरान क्लास में खुश आमदीद कहता हूँ। हसब मामूल अपनी क्लास का आगाज हम एक खूबसूरत दुआ से करते हैं, तो आज की दुआ के लिए मैं दरख्वास्त करता हूँ मोहतरम मुईद हामिद साहब से कि वो प्लीज़ दुआ दोहरा दें। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك علما نافعا اس دعا کا ترجمہ ہے اے میرے اللہ میں تجھ سے نفع بخش علم کا سوال کرتا ہوں جزاکم اللہ محید صاحب اور نیکسٹ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم آج کی حدیث خصوصاً اس حوالے سے بڑی اہم ہے کہ ہمیں قرآن کریم نہ صرف پڑھنا چاہیے بلکہ یاد کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں مبارکہ آج پیش خدمت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بروز قیامت عاشق قرآن سے کہا جائے گا کہ قرآن پڑھتے جاؤ اور جنت کے درجات میں منزل بمنزل ترقی کرتے جاؤ، اور اسی طرح خوش الحانی اور سنوار کر پڑھو جس طرح تم دنیا میں خوش الحانی اور سنوار کر پڑھتے تھے، تمہاری منزل جنت میں وہاں ہوگی جہاں تم آخری آیت تلاوت کرو گے۔ یہ حدیث سنن ترمذی کتاب فضائل القرآن سے لی گئی ہے۔ تو اس حدیث کے بعد ہمیں اس چیز کی اہمیت کی اندازہ ہونا چاہیے کہ قرآن کریم ایک جگہ اور جگہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جس کو کسی کو قرآن کریم کا کوئی حصہ یا زبانی یاد نہیں ہے وہ ایک ویران گھر کی طرح ہے۔ تو اس حوالے سے ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کا جو بھی حصہ ہم یاد کر سکیں وہ ہمیں ضرور کوشش کر کے کرنا چاہیے۔ جزاکم اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ اب پچھلی کلاسوں میں غالباً پہلی کلاس میں میں نے یہ بتایا تھا کہ قرآن کریم کی جب ہم تلاوت کرتے ہیں تو مختلف مضامین ہم اس کے پڑھتے ہیں، تو جب ترجمہ ساتھ پڑھتے ہیں تو مختلف مقامات ایسے آتے ہیں جہاں پر اللہ تعالیٰ کی بعض دفعہ فضلوں کا ذکر ہوتا ہے، بعض دفعہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر ہوتا ہے، بعض دفعہ اللہ تعالیٰ کے طرف سے عذاب کا ذکر ہوتا ہے، بعض دفعہ اللہ تعالیٰ کے احکام جو قرآن کریم میں بیان ہوئے ہیں وہ پڑھتے ہیں ہم۔ تو ان جگہوں پہ کچھ آن وسلم کی سنت کے مطابق کچھ ایسے جوابی کلمات ہیں جو ہمیں اس وقت ادا کرنے چاہیے۔ تو آج میں رفیع صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ ہمیں اس آیات قرآن کی عمومی جو جوابی کلامات ہیں ان کے بارے میں کچھ بتائیں کہ وہ کون کون سے ہیں۔ جناب رفیع صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ امان اللہ صاحب نے اس کی ڈیٹیل تو آپ کی خدمت پیش کر دی ہے کہ یہ قرآن کریم میں بعض جگہوں پر جو یہ کلمات آتے ہیں تو ان کا کوئی رسپانس ہوتا ہے، تو وہ میں آپ کی خدمت میں پڑھ کے پیش کرتا ہوں۔ جب مومنین کی کوئی دعا ہوتی ہے تو آپ سنتے آمین، آگے سے رسپانس ہوتا ہے اللہم آمین۔ اس کے بعد جس کا ترجمہ ہے اے اللہ ہماری دعا قبول فرما۔ اسی طرح قرآن کریم میں جہاں خدا تعالیٰ کے عذاب کا ذکر ہوگا تو وہاں ہمارا رسپانس ہونا چاہیے اللہم لا تعذبنا، یعنی اے اللہ ہمیں عذاب نہ دینا۔ پھر بعض جگہوں پر خدا تعالیٰ کی رحمت اور رافت کا ذکر ہوگا تو وہاں پر ہم یہ جواب
आगे से देंगे। अल्लाहुम्मरहमना कि ऐ अल्लाह हम पर रहम फरमाना। इसी तरह जहां खुदा ताला की मगफरत और बख्शिश का जिक्र होगा वहां हम पढ़ेंगे अल्लाहुम्मग़फिर लना, ऐ अल्लाह हमसे मगफरत का सलूक फरमाना। और फिर बाद जगह कुरान करीम में जहां जन्नत और उसकी नुमा का जिक्र होगा तो हम हमारा रिस्पॉन्स होगा अल्लाहुम्मा अदखिलना फी रहमतिक, ऐ अल्लाह हमें अपनी रहमत में दाखिल फरमा। और बाद जगहों पर खुदा ताला के इल्म कामल का जिक्र होगा तो रिस्पॉन्स होगा रब्बी ज़िदनी इल्मा, तर्जमा ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। इसी तरह जहां खुदा ताला के अंबिया और मुरसलीन का जिक्र होगा तो हमारा रिस्पॉन्स होगा सलामुन अलल मुरसलीन, सलाम हो सब मुरसलीन पर। तो जहां इनाम याफ्ता लोगों का जिक्र होगा तो वहां हमारा रिस्पॉन्स होगा अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, ऐ अल्लाह हमें इनमें से बना दे। तो जहां कहीं सजा याफ्ता लोगों का जिक्र होगा तो हमारा रिस्पॉन्स होगा अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम, ऐ अल्लाह हमें इनमें से ना बनाना। और बाद जगहों पर जहां अल्लाह ताला के अहकामात का जिक्र होगा तो हमारा रिस्पॉन्स होगा अल्लाहुम्मा औज़िअना अन नअमल सालिहा, ए अल्लाह हमें अमाले सालिया की तौफीक अता फरमा। और भी यानी कि इसके अलावा भी बहुत से रिस्पॉन्स हैं जो भी इंशाल्लाह तरतीब वार हम सामने लाएंगे, लेकिन इनको याद करना बहुत ज़रूरी है तभी हम वो रिस्पॉन्स अदा कर सकते हैं। तो ये जो चंद हमने उसमें चुने हैं उनके मुतालिक मैंने आपकी खिदमत पेश किए हैं, इंशाल्लाह अगली क्लासों में आगे और पेश करेंगे। जज़ाकुमुल्लाह रफ़ी साहब। ये शीट जो आप सबको पता है कि तहसीनुल कुरान में भी मौजूद है तो आप वहाँ से ले सकते हैं, और लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि हमारी वेबसाइट पे भी ये मौजूद हो तो आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप ये YouTube की जो वीडियो होगी उसको भी बार बार देख के, तो आप अगर फौरी तौर पे अरबिक इसकी नहीं ये टेक्स्ट याद कर सकते तो आपको कम से कम उर्दू तर्जमा ज़रूर पता होना चाहिए कि हम ये इन आयात का जिक्र हो रहा है तो हमें ये आगे से उस वक़्त कलमात अदा करने चाहिए। तो कोशिश करके तो प्लीज़ इसको ना अगली क्लासों में को दौरान इन तमाम को आप याद करें। जज़ाकुमुल्लाह अहसन अल जज़ा रफ़ी साहब। अब जो हमारा अगला लेसन है वो है मुईद साहब, मीम सगीरा और नून सगीरा। अमूमन हम अपनी क्लास का के आगाज़ में दोहराई करते हैं जो रिवाइंड हमारा प्रोग्राम होता है, लेकिन इस दफ़ा हमने दोहराई जो है थोड़ा सा हमने इसको आगे किया है, तो इंशाल्लाह इस लेसन के बाद हम उसको वापस उस तरफ आएंगे। जनाब मोहतरम मोहित साहब जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो सबक हम पढ़ने जा रहे हैं वो है मीम सगीरा के बारे में। बाद अल्फाज में नून साकिन या तनवीन के मान बाद एक छोटी सी मीम लिखी होती है, इसको इस्तलाहन मीम मकलूबा कहा जाता है, यानी नून साकिन और तनवीन से बदली हुई मीम। ऐसे अल्फाज में नून साकिन या तनवीन के बजाय मीम साकिन अदा की जाएगी। तो इसकी हम कुछ मश्क करते हैं कुछ अल्फाज कुरानिया से। जो सबसे पहला लफ्ज़ हमारे सामने है वो मैं पढ़ता हूँ, और तमाम दोस्तों से दरख्वास्त है कि आप भी इसको पढ़ने की अपनी अपनी जगहों पे साथ साथ कोशिश करते जाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्तख़फ़िम बिल्लैल। तो आपने देखा कि फिन के नीचे एक छोटी सी मीम है तो उसको हमने नून को मीम में तब्दील किया। मुस्तख़फ़िम बिल्लैल। इसी तरह अगला लफ्ज़ वसारिबुम
بالنهار. اسی طرح آگے دیکھتے ہیں من بين اگلا لفظ انباء اسی طرح سنبلات اسی طرح اگلا لفظ جو ہے اس میں بھی تنبت اسی طرح آگے دیکھتے ہیں من بیوتکم اگلے لفظ میں اسی طرح من بعد اسی طرح انبتت تو اس کو ہم پریکٹس کریں تو جو میم صغیرہ کا جو لیسن ہے اس کی ہمیں بہت اچھی طرح سے پریکٹس ہوتی ہے. اسی چیز کو ہم پہلے بھی کچھ لیسنز میں پڑھتے آئے ہیں, یہ اسی کی آگے مشق ہے. اخفاء کا رول ہم نے پڑھا تھا. جی اخفاء کا جو رول ہم نے پڑھا تھا, اقلاب کا, سوری ہاں سوری اقلاب کا جو رول پڑھا تھا اس میں ہم نے اس کو پڑھا تھا, یہ اس کی مزید آگے مشق ہے. اسی طرح اگلی جو مشق ہے وہ ہے نون صغیرہ. بعض الفاظ کے درمیان میں ایک چھوٹا سا نون لکھا ہوتا ہے, اس کو صرف وصل کی حالت میں پڑھا جاتا ہے. یہی چیز سمجھنے کی ہے یہاں پہ کہ جب ہم وصل یعنی ملا رہے ہوں گے تب یہ نون پڑھا جائے گا, یعنی اگر دو لفظوں کو ملا کر پڑھیں گے تو یہ نون صغیرہ پڑھا جائے گا, لیکن پہلے لفظ پر وقف کرنے کے بعد دوسرے لفظ کو پڑھیں گے تو اس نون کو تلفظ میں شامل نہیں کریں گے. اس کو نون قطنی بھی کہا جاتا ہے. تو آئیے اس کی کچھ مشق کرتے ہیں ہم کچھ الفاظ میں. پہلے کچھ ایسے الفاظ کو پڑھتے ہیں جس میں اے ہے ہی ملا کے پڑھنے والا, اور پھر کچھ مثالیں ایسی ہیں جس میں ہم وقف کریں گے اور پھر اگلے لفظ کو پڑھنے کی مشق کریں گے. تو پہلا لفظ ہے خیر نطمئن, خیر نطمئن, طا تھک لیٹر ہے, نطمئن خیر نطمئن ان. تو اس میں آپ نے ون سیکنڈ رول بھی دیکھا کہ ان نیسیسری لمبا نہیں کرنا اس کو. اگلا لفظ کو دیکھتے ہیں فتنۃ انقلب, فتنۃ انقلب. یہاں پہ اخفاء کا رول بھی آیا اور نون جو ہے وہ نون سے مل رہا ہے, تو اس کو ہم نے اس طرح سے پڑھا. اگلا لفظ دیکھتے ہیں سواء العاکف, اسی طرح اگلا لفظ جو ہے وہ اس میں ہم پہلے بغیر وقف کے پڑھتے ہیں اور پھر اس کو وقف کر کے بھی دیکھیں گے, قدیر الذی. تو جب ہم یہاں پہ قدیر پہ وقف کریں گے تو کیا رول ہوگا, فتح کسرہ دمہ جو ہے وہ سکون میں بدل جاتی ہے, قدیر. اور اب جب ہم للذی نہیں پڑھیں گے, جب یہاں سے سٹارٹ کریں گے اس کو الذی پڑھیں گے. جہاں پہ الف اور لام مل رہا ہو تو اس کو الذی پڑھیں گے, الذی نہیں پڑھا جا سکتا. قدیر الذی, قدیر الذی. تو یہ سمجھنے کی بات ہے یہاں پہ. اسی طرح اگلے لفظ میں دیکھتے ہیں لمزتی الذی, اس کو جب ہم وقف کے ساتھ پڑھیں گے تو ہوگا لمزہ الذی. اب الذی نہیں ہوگا, الذی ہوگا, لمزتی للذی یا پھر لمزہ الذی. اسی طرح اگلا لفظ دیکھتے ہیں بغلام اسمہ یحیی. تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح نون جو ہے اس کی آواز کیسے ادا ہوگی. جزاکم اللہ. اب میں کوئی ایک دو دیکھتے ہیں, کوئی پڑھنا چاہتے ہیں جو ان دونوں کی پریکٹس کر کے پلیز ہاتھ کھڑا کریں جو اس کی پریکٹس کرنا چاہتے ہیں, میم صغیرہ کی بھی اور نون قطنی کی بھی. کوئی ایسے دوست, ماشاء اللہ مسرور صاحب میں آپ کو انمیوٹ کیا, پلیز ایکسیپٹ کریں. السلام علیکم. مسرور صاحب
चले आप ये रेहाना शम साहब, मैंने आपको अनम्यूट किया, प्लीज एक्सेप्ट करें। हाँ जी, सलामकुम वालेकुम सलाम जी। जी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्तख़फ़िम बिल्लैली वसारिबुम बिन्नहारी। इसको एक दफा फिर पढ़िएगा वसारिबुम। जी, अब ठीक है। पहले वसारिबु हो गया था, जो कि लगता अच्छा था कि शब्द है, ये वसारिबु। वसारिबुम बिन्नहारी मिम बैनी अम्बाई ठीक सुम्बुलातिन तम्बुतु मिम बुयूतिकुम ठीक मिम बादी अम्बतत। बिल्कुल ठीक है। आप मुझे बता सकती हैं कि ये यहाँ पे रूल क्या है, क्यों हम ऐसे ये मीम की आवाज निकाल रहे हैं और गुन्ना भी कर रहे हैं? जी, यहाँ पे ये अभी इन्होंने बताया था ना, इकलाब कर मकलूबा का रूल अप्लाई होता है। जब भी तनवीन जी या वो नून साकिन के बाद हरफ बा आए, जी वो फिर तो इकलाब में वो तब्दील हो जाए। जी जी इकलाब में दिल्ली जाता। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह। जज़ाकअल्लाह। अच्छा, अब मैं देखते हैं हम और नेक्स्ट कौन है। फारिस नसीम साहब, मैंने आपको अनम्यूट किया, प्लीज एक्सेप्ट करें। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, आपने मुझे अनम्यूट कर दिया है। अच्छा चले चले आप पढ़ें फिर। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। खैरु नित्मा अन्ना फितनतु निन्क़लबा सवाअनिल आकिफु। इसको बगैर स्टॉप किए या बीच में जर्क दिए पढ़ें एक दफा। सवाअनिल आकिफु सवाअनिल आकिफु सवाअनिल आकिफु ठीक। क़दीर निल्लवी। नहीं, नहीं, ये जो अभी हमने समझा था सबक, अगर आप यहाँ पे रुक रही हैं, कदीर पे वक्फ कर रही हैं, तो फिर कैसे पढ़ा जाएगा? अगर यहाँ पे वक्फ कर रहे हैं तो फिर जी, कदीर को पे वक्फ किया आपने। हाँ ठीक है, अगला ठीक है, हाँ ठीक है, सॉरी गलती हुई। कदीर अल्लवी ठीक है, अब मिला के भी पढ़े। अच्छा मिला के कदीरुन कदीरुन अल्लवी ठीक है। लुमसति निल्लवी लुमस अल्लवी ठीक। बिगुलामी निस्मुहु यहजा ठीक बिगुलाम उस्मुहु यहजा। नहीं नहीं इसको, क्योंकि ये इसके बीच में वक्फ का निशान नहीं है, तो इसको एक ही लफ्ज के तौर पे मिला के पढ़ेंगे। जी ठीक है। बिगुलामी निस्मुहु यहजा। इसमें जो इन्होंने आउज बिल्ला और बिस्मिल्ला पढ़ी है ना, वो ऐसे पढ़ जाए और आउज बिल्ला तेजी से पढ़ी है। दो अलग अलग एक्शन है, आउ नहीं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यानी औज बिल्ला और बिस्मिल्ला तस्मिया और जो बिस्मिल्ला, इसको भी आपने उसी शौक से, उसी मोहब्बत के साथ खूबसूरत करके पढ़ना है।
चलो जजाकल्ला। अब फारिस नसीम साहब, मैंने अब आपको अनम्यूट किया, देखे प्लीज एक्सेप्ट करें। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम जी बेटे, इसको पढ़ें आप। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خير نتمعن فتنة انقلب سواء الآكف قدير قدير الذي इसको आपने पूरा नहीं पढ़ा, कदीर पर वक्फ किया, तो फिर आगे किस तरह पढ़ेंगे? कदीरुन लजी, अब वक्फ के साथ पढ़िए, कदीर लजी। जी जज़ाकअल्लाह, बिल्कुल यही चीज समझने की। आगे लुमजातिन लजी بغلامين اسمه इसको वक्फ के साथ भी पढ़ के बताइए, पहले पहले वाले लफ्ज को लुमज़ा الذي। जज़ाकअल्लाह, बिल्कुल ठीक है। بغلامين اسمه يحيى, ठीक, चलें। जज़ाकअल्लाह अहसन अलजज़ा। अब हम आगे चलते हैं। अभी बहुत सारे हाथ लोगों ने खड़े किए हैं कि वो पढ़ना चाहते हैं, लेकिन हम क्योंकि आगे बहुत सारी प्रैक्टिस है, तो हम इंशाल्लाह आप सबको मौका देंगे। कोशिश करें जिन्होंने पढ़ लिया वो दोबारा हाथ ना खड़ा करें। तो अब हम आते हैं वापस उस रिवाइंड की तरफ कि हम अल्लाह के फजल से ये जो नून साकिन और तनवीन का रूल है, इसको हमने बड़ी डिटेल के साथ पढ़ा है। तो सबसे पहले ये जो लेसन था हमारा इजहार का, उसमें हमने सीखा था कि अगर नून साकिन और तनवीन के बाद, तनवीन मीन दमा तैन, फता तैन या कसरा तैन, तीनों में से कुछ कोई भी हो, या नून साकिन, और मैंने ये फता तैन, दमा तैन और कसरा तैन के बारे में बताया था कि इसमें हिडन नून होता है। वो एक लिखने का तरीका है कि वो डबल दो फता दो कसरा या दो पेश के साथ लिखते हैं, लेकिन वो हिडन नून अंदर होता है। तो अगर नून साकिन या तनवीन के बाद जो हरफ हो वो हरूफ हल्किया में से हो, हरूफ हल्किया ये छह हरूफ हल्किया है। आज पहले हमने मैंने बताया था कि आसान तरीका है इसको सीखने का, आयन गायन हा हा हमजा व हा करके याद कर लें, लेकिन असल में हरूफ हल्किया इनको इसलिए कहते हैं कि ये छः के छः हरूफ ऐसे हैं जो हलक से अदा होते हैं। हा और गायन ये वो हरूफ हैं जो टॉप ऑफ द थ्रोट हलक में से अदा होते हैं, और ये हा जो है हलवे वाली हा और आयन ये मिडल ऑफ द थ्रोट से अदा होते हैं, और हमजा और हा ये बॉटम ऑफ द थ्रोट से अदा होते हैं। तो ये छह हरूफ मैंने कहा था कि आप इनको अच्छी तरह याद कर लें तो आपका इजहार का जो असूल है वो बहुत अच्छा हो जाएगा। फिर उससे नेक्स्ट जो हमने सीखा था कि इदगाम, इदगाम में हमने ये सीखा था कि दो किस्म के इदगाम है। एक इदगाम है जहां हम गुना के साथ इदगाम करते हैं, एक इदगाम ऐसा है जहां हम गुना के बगैर इदगाम करते हैं। तो वो रफी साहब ने बताया था कि कुल इदगाम के रूफ है याद करने के लिए है यर मालून, इसको अगर याद कर लें तो आपको पता है कि यहाँ पे इदगाम होना है। लेकिन अगर आपने गुन्ना के साथ लैदा है और गुन्ना के बगैर लैदा हरूफ है, तो वो ये है यन मू, यन मू वो चार हरूफ ऐसे हैं कि अगर नून साकिन या तनवीन के बाद इनमें से कोई आए तो आपने इदगाम करना है गुन्ना के साथ, और अगर नून साकिन और तनवीन के बाद रा या लाम आए तो फिर आपने इदगाम करना है बगैर गुन्ना के। नून की बिल्कुल आवाज वहां पे नहीं आनी चाहिए। ये अभी मैं आपको मिसालें दिखाता हूँ अभी, लेकिन सिर्फ मैं आपके समरी हम बता रहे हैं कि वो सारी हमने सीखा क्या है। फिर हमने सीखा था कि इकलाब का रसूल, कि नून साकिन और तनवीन के बाद, अभी आज हमने प्रैक्टिस भी किया कि लेटर बा आए, हरफ बा मीम आए, तो वो आवाज नून की मीम में तब्दील हो जाती है। उर्दू में भी हम एक अमूमन कहते हैं गुम्बद, तो गुम्बद में मीम लिखा नहीं होता, लेकिन अक्सर हम देखते हैं कि गुम्बद गाफ नून बे दाल होता है, तो वहां भी हम गुन
गुनबद नहीं कहते, गुमबद कहते हैं, वहां मीम की आवाज ऐसे आती है। तो इसी तरह यहाँ भी ऐसे ही है। फिर ये देखें कि छह हरूफ हल किया है ये इजहार, चार हरूफ है गुना के साथ इदगाम और दो हरूफ है गुना के बगैर इदगाम और बा, ये छह और चार दस और तीन तेरह हरूफ ऐसे हैं जो आप ये तीन असूल को कवर कर रहे हैं। बाकी जो अट्ठाईस में से तेरह निकाल दें तो बाकी पंद्रह हरूफ ऐसे हैं जहां पे आपने इख्फा करना है। इख्फा का मतलब भी गुना है, हल्का गुना, लेकिन है वो भी गुना। तो वो हरूफ ये हैं ता सीन जीम दाल, ये सारे पंद्रह हरूफ लिखे हैं कि नून साकिन ये तनवीन के बाद आए, तो ये पंद्रह हरूफ में से कोई एक भी हरफ आए तो आपने वहां पे इख्फा करना है, वहां भी दो सेकंड का गुना है। लेकिन आप सीखने वाले अमूमन पे ये कहेंगे कि ये तो बहुत मुश्किल है कि हम ये याद रखें, ये भी याद रखें और ये भी याद रखें, ये पंद्रह हरूफ तो हमें नहीं याद रह सकते कि हमने यहाँ पे इख्फा कैसे करना है। तो उसके लिए मैंने समरी एक शीट आपके सामने बनाई है, तो अगर आप इसको फॉलो करें तो बड़ी आसानी के साथ नून साकिन और तनवीन का जो असूल है वो सीख जाएंगे आप। सबसे पहला हमने ये देखा है कि आप ये देखें कि इजहार, इदगाम बगैर गुना के और इकलाब, ये तीन डिफरेंट चीजें हैं, इनको आप जहन में रखें सिर्फ आप, तो बाकी जो बचे वो आप गुना में ले जाएं। तो आपको वो याद रखने की, वो बाकी जो रूफ है पंद्रह और चार, उन्नीस हरूफ आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। अगर आप सिर्फ ये छह दो आठ और एक नौ, नौ हरूफ अगर आप याद रखें तो फिर उन्नीस हरूफ आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। तो इसलिए ये शीट अगर आप अपने जेहन में रख लें और इसको लिख लें अपने पास, इसको बार बार पढ़ें, याद करें, तो आपका ये रसूल बहुत अच्छा हो जाएगा कि नून साकिन या तनवीन के बाद हरूफ हल्किया में से कोई भी एक हरफ आए तो आपने नून को क्लियर साउंड के साथ वाजिया तौर पे एक सेकंड के लिए अदा करना है। फिर नून साकिन या तनवीन के बाद लेटर रा आए या लाम आए तो आपने इदगाम करना है और गुन्ना के बगैर इदगाम करना है, बिल्कुल नून की आवाज नहीं आनी चाहिए जब ये आपने इदगाम करना है। और फिर नून साकिन या तनवीन के बाद लेटर बा आए तो आपने इकलाब, नून की आवाज मीम में तब्दील हो गई है, वो इकलाब चेंज हो गया, तो आपने ये तीन चीजें सिर्फ अगर आप याद रखें तो बाकी जो भी लेटर आए आप आंखें बंद करके उसके ऊपर हल्का गुन्ना कर लें तो आपका ये उसूल बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो अब हम आपको इसकी मिसालें देखते हैं। ये देखें कि आपने, हमने ये देखा था कि ये हरूफे हल्किया है, इनकी सब की मिसालें हमने ये प्रैक्टिस बार बार की हुई है इसलिए मैं इसकी डिटेल में नहीं जाता। तो ये यहाँ पे आपने नून यन आउना बिल्कुल क्लियर, यन हा अन अमता, एक एक सेकंड के नून अदा करना आपने, मन हर्रमा नखलिन खाविया नखलिन खाविया, ये तो हो गया इजहार का। दूसरी ये देखें, एक पहली लाइन आपकी कवर हो गई, दूसरी लाइन ये है कि आपने इदगाम करना है बगैर गुन्ना के, उसकी ये मिसाल देखें आप बगैर गुन्ना के, इल्लम नून की आवाज बिल्कुल नहीं है, लाम है मुशद्दद और अब इल्लम इल्लम नून की आवाज नहीं आनी, मिर रब्बिहिम मिल्ला दुन्ना, ये सारी प्रैक्टिस आपने की हुई है, मैं अभी ले भी लेता हूँ बाज को कि इसकी बार प्रैक्टिस भी हम कर लें। तो ये दूसरी लाइन ये हो गई आपके कि आपने लेटर रा देखना है, लाम देखना है और इदगाम करना है बगैर गुन्ना के, पहले पहली में भी गुन्ना नहीं था, दूसरी में भी गुन्ना नहीं था, तीसरी में भी मीम की आवाज सिर्फ है। तो ये देखें, ये लाम है, रा है, लाम है, लाम है, रा है, ये सारी चीजें आपको नजर आ रही हैं, यहाँ भी ये देखें रा है, यहाँ लाम है, यहाँ भी लाम है, यहाँ रा है, यहाँ रा है, यहाँ लाम है, यहाँ लाम है। तो आपने इदगाम करना है बगैर किसी गुन्ना की आवाज के। फिर ये देखे तीसरी चीज थी कि नून साकिन या तनवीन के बाद लेटर बा आए, तो उसकी मिसाल ये है कि अम बे हुम, अम नून की आवाज की बजाय मीम की आवाज आ रही है क्योंकि नून साकिन के बाद लेटर बा है। और हमारे कुरान करीम में मोहित साहब ने ये बताया था कि अमूमन जो साउथ एशियन हमारे कुरान करीम है यहाँ आसानी के लिए ये मीम छोटा लिखा होता है ताकि आप हमें गलती ना लगे, दलालिम बाईद, अब वैसे आपको कहीं मीम नजर नहीं आ रहा, वो छोटा सा मीम असूल इकलाब का असूल बताने के लिए वहां लिख दिया है क्योंकि ये
कसरा तैन है और बाद में लेटर बा है, तो यहाँ आपने इकलाब करना, मीम की आवाज आनी चाहिए। तो ये इकलाब हो गया। अच्छा अब ये देखें, ये तीसरी लाइन भी हो गई, बाकी जितने हरूफ हैं आपने वहां गुना करना, उसमें आप बाकी हरूफ आप ये देख लें, ये आप देख लें, ये छह हरूफ है लेफ्ट साइड पे, आप ये देखें कि ये आप देखें कि हरूफ हल्किया है छह पहले, फिर लेटर रा और लाम है, इदगाम बिला गुना और लेटर बा है। इनको आप अपने सामने मद्देनजर रखेंगे, इनको नहीं हमने देख, ये लेटर तो नहीं है, बाकी आप आंखें बंद करके यहाँ पे गुना कर दें। देखें मई यकूल, अब ये इदगाम वाला लेटर है या, लेकिन लाम और रा नहीं है, तो आपने इसका दो सेकंड का गुना करना। इधर भी ऐसे देखें, नून सेकंड के बाद नून है, इधर लेफ्ट साइड पे जाके देखें कि वो लेटर इजहार के तो नहीं है, बिला गुना इदगाम तो नहीं है, इकलाब का तो नहीं है, तो आप फौरन वहां पे गुना कर दें। नीचे भी देखें आप, इखफा के यंकुसून, नून के बाद काफ है, वो लेफ्ट साइड पे जाके देखें, ना वो इजहार का सुकून लग रहा है, ना वो इदगाम हो रहा है, ना इकलाब हो रहा है, तो आपने यहाँ पे इखफा करना है, दो सेकंड का हल्का गुना। फिर इसी तरह आगे, तो ये मसाले अब हम लेते हैं किसी दोस्त को, ताकि वो थोड़ी सी प्रैक्टिस कर ले, तो फिर हम या यहीं पे प्रैक्टिस रफी साहब के साथ करते हैं हम। रफी साहब ये आज इखफा की ना थोड़ी एक लाइन सिर्फ आप पढ़े, तो फिर हमने ये बाकी हम दोस्तों को लेते हैं पढ़ने के लिए। प्लीज पहली लाइन आप पढ़ दें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شیٹ میں جو سب سے پہلا لفظ آپ کے سامنے ہے نون ساکن کے بعد جیم ہے تو جیسا کہ امان اللہ صاحب نے بتایا تھا کہ جو حروف حلقیہ چھے وہ نہ ہو یا جو ادغام بلا گناہ لام اور را نہ ہو یا اقلاب کا جو حرف ہے با نہ ہو یہ اگر نو حروف میں سے کوئی نہیں ہے تو یہاں پر اخفا ہوگا آواز کو چھپا کے اخفا کریں چھپانا تو کلیئر واضح آواز نہیں ہوگی نون جی تو یہاں میرا خیال جا پر جزم جو ہے مسپرنٹ ہے تو نون جی یہ لگا دیا جی اسی طرح اگلے جو حرف ہے یہ دیکھیں آپ یعنی ہا پر جو تنوین ہے ڈبل سٹروک ہے اس کے بعد سواد ہے یہاں بھی آپ چیک کر لیں نہ تو یہ حروف حلقیہ میں سے ہے نہ یہ ادغام بلا گنہ میں سے ہے نہ اقلاب میں سے ہے تو ریحن ریحن سر سورن اسی طرح آگے زال کی تنوین آ گئی نیچے جو دو زیر ہیں تو آگے ہے اس کے پھر آگے زا ہے تو زا بھی نہ حروف حلقیہ نہ اقلاب نہ ادغام بلا گنہ تو یہاں بھی اخفا ٹو سیکنڈ کا گنہ ہلکا گنہ ہوگا اگر آپ پریس کر کے فل زور لگا کے کریں گے اس کو زین تو پھر گنہ نہیں ہوگا اس لیے بہت ضروری ہے کہ لائٹلی اس کو آپ گنہ کریں یوم ازن زرخن آپ کو ناک میں گونج باقاعدہ محسوس ہوگی اسے کہتے ہیں گنہ کرنا آگے نون ساکن کے بعد جو کاف ہے وہ بھی نہ تو حروف حلقیہ میں سے ہے ہا ہا آئین غائن حمزہ ہا اور نہ یہ لام اور را میں سے ہے اور نہ یہ با ہے تو اس لیے یہاں بھی ہلکا گنہ ہوگا ٹو سیکنڈ کا نون ساکن پر من کم تو اب ہم دوستوں کو دوستوں پریکٹس کے لیے لیتے ہیں تاکہ یہاں سے جو پڑھیں گے انشاءاللہ دیکھتے ہیں کون شوق سے پڑھنا چاہتے ہیں فاران ملک صاحب میں نے آپ کو انمیوٹ کیا پلیز ایکسیپٹ کریں السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی بیٹے اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم من جاء نہیں ٹھہرو اس میں نون ساکن پر ٹو سیکنڈ بیٹا گنہ کرنا ہے آپ نے من اس کے بعد جا ہاں جی جو الف پر بڑی مد ہے
मध्य कबीरा तो वहां पर 5 से 6 सेकंड अवाल नबी मन ज दोबारा बोलने बेटा मन जा अल अनफालु दोबारा बेटा अल अनफालु ये देखो पहला जो लाम साकिन है लाम पर जो दम है उस पर आपने उसका वाल लंबी नहीं करनी अल एक सेकंड सिर्फ अल अनफालु ठीक है लाम जज़म पूरे कुरान करीम में कहीं भी हो उसके बाद आपने लंबी नहीं करनी एक सेकंड से ज्यादा ठीक है बेटा जी ये दोबारा पढ़ो इसको अल को लंबा नहीं करना बेटा अल अनफालु ठीक है आगे मिन सबा सबरही देखो सा के बाद बा नहीं है ये मीम है बेटा थोड़ी मेरे ख्याल कंफ्यूजन सी हो रही है प्रिंटिंग में थोड़ी सी वो नुक्ता लग रहा है जी हां लग रहा है बिल्कुल कंफ्यूज हो रहा है बंदा मिन सामरी ही मिन को थोड़ा लंबा करो सामरी ही आगे मिन शै आ हमने फिर इल को लंबा किया दोबारा पढ़ो बेटा इल मिन शै अन दोबारा इल मिन शै आ या शै अन जैसे भी बोलो चलो इल मिन शै अन इसका ये तरीकाकार ये होता है आपको अगर मुश्किल हो रही हो तो पहला साउंड देखो इल फिर मिन फिर शै फिर अन तो 4 साउंड आ गए उस तरह दोबारा बोल दो इल मिन शै अन तो कोई मुश्किल नहीं होगी इंशाल्लाह पढ़ने में ठीक है बहुत शुक्रिया बेटे आपके चले बहुत शाबाश चले आगे हम देखते हैं इरफान अहमद साहब मैंने आपको अनम्यूट किया प्लीज एक्सेप्ट करें أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من سوء ये मद कौन सी है इसके ऊपर ये वाली मद कौन सी है अभी मैंने बताया था मद्दे कबीरा मद्दे कबीरा और किसकी इतनी लंबी आवाज है बेटा इसकी 5 से 6 सेकंड मिन सू इन दोबारा बोलो बेटा दोबारा बोलो तिकुना अच्छा यन को ना थोड़ा सा गुलाई नहीं करनी यन समाली फेज रखना है यन तिकुना दोबारा यन तिकुना अब ठीक है आगे म्यो दबतिन ये जो है ना दबतिन ये देखो दाल पर फता और साथ अलिफ है ना ये हो गया दा लेकिन जब बड़ी बात मध्य कबीरा आ गई तो दा की आवाज लंबी होगी दबतिन इस तरह होगा ये बा पर तो शीद है ना तो बा की 2 एक्शन होंगे पहले दबतिन मिन दबतिन यहां पर आमतौर पर बार दफा गलती होती है द आ पढ़ा जाता है बार दफा तो ये दा की आवाज लंबी करने का साइन है दोबारा ट्राई करो बेटा मिन 2 सेकंड करो जरा मिन ठीक है आगे मिन देखो मिन है आपने मिन बोला है मीम पर कौन सी अलामत है ये क्या है पेश नहीं पेश नहीं बेटा पेश नहीं है फता फता तो फता की आवाज क्या होगा साउंड फिर ऊपर ये देखो मिन सबसे पहले डब्बे में मिन है पहले बॉक्स में मिन आपने पढ़ता मिन तो ये क्या होगा फिर ये डिफरेंट है ना फता है उसके ऊपर पहले कसरा थी जेर थी यहाँ जबर है तो
क्या होगा? मौ हाँ जी मन मन शा दोबारा पढ़ो शा को लंबा और करो बेटा 5-6 सेकंड बाद लंबी मन शा शाबाश जज़ाकअल्लाह चले चले आगे देखते हैं हम कौन अबान आमिर साहब मैंने आपको अनम्यूट किया प्लीज एक्सेप्ट करें वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू चलो बेटे यहाँ से पढ़ो आपके लिए तो जन्नत है देखें अच्छा जी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जन्नातिन जन्नातिन तजरी दोबारा पढ़ो अबान बेटा जन्नातिन तजरी आगे मन जल्लादी जल्ला नहीं बेटा पता है ना मन जल्लादी आगे पहले देखा करो साउंड देखा करो पहले बोलो मंजुलिमा मंजुलिमा नहीं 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 नून पर 2 सेकंड घुलना बेटा इख्फा होगा ना मंजुलिमा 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 आगे ध्यान से मन काना नून को थोड़ा सा 2 सेकंड करो थोड़ी सी लंबाई और करो बेटा मन काना ठीक है शाबाश जज़ाकअल्लाह रेहाना शमन साहब मैंने आपको अनम्यूट किया प्लीज एक्सेप्ट करें हाँ जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम प्लीज आप यहाँ से पढ़ें अच्छा ठीक है أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ينظرون منزود أندادا وإن فاتكم جزاكم الله أستاذ دعا بہت اچھا ما شاء الله ایک اور ہم محمد احمد صاحب मैंने आपको अनम्यूट किया प्लीज एक्सेप्ट करें अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम चले आप जान से पढ़ें अच्छा लास्ट आखिरी लाइन जी जी बेटा अच्छा اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ أنجاكم شاباش من ذاب دوبارہ نون ساکن 2 سیکنڈ کرو اسے من ذاب آگے ये जो इसको क्यों लंबा कर रहे हैं दोबारा ट्राई करो 1 सेकंड करो इसको दोबारा ठीक है शाबाश जज़ाकअल्लाह बहुत शुक्रिया बेटे अब ये है कि हमने पिछले काफी दिनों से मतलब 2-3 क्लासों से हम इस आयत की प्रैक्टिस कर रहे थे और एक जगह पे आके हम हमेशा कह देते थे कि ये क्योंकि इख्फा का रूल हमने पढ़ा नहीं है तो इसलिए इसको हम बेनिफिट ऑफ डाउट दे देते थे तो आज वो हमने देख लिया है कि कहाँ पे हमने इख्फा करना है तो आज एक आखिरी दफा एक कोई दोस्त जिन्होंने पहले नहीं पढ़ा तो वो प्लीज आज इसको पढ़े और वहां पे हमें इख्फा करके दिखाए जिन्होंने कहाँ कहाँ पे इख्फा होना है
मेरा ख्याल जिसको भी लेना आप, तो पहले उससे ये पूछना कि बताओ पहला इख्फा कहाँ पे है, फिर तिलावत। चले ये क्या कहते हैं, आईफोन लिखा हुआ है, अनम्यूट मैं कर रहा हूँ। आईफोन गैस प्लीज एक्सेप्ट करें। जी सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। आप आपने पहले ये पढ़ी है आयत? पहले नहीं पढ़ी है। इसमें इख्फा जो पहले वाला है, मेरा ख्याल है ये नफ्सिन के नीचे आ रहा है, नफ्सिन शेय और नफ्सिन। ठीक है, जो होगा कैसे होगा, कैसे बोलिए ये वाला शेय और। ठीक है, उसके बाद इख्फा कहाँ होगा? एक एक लफ्ज को चेक करें, देखें अगला इख्फा कहाँ आ रहा है। नून साकिन और तनवीन को चेक करना है आपने जहां भी हो। ये क्या है, एक मिनट, ये क्या है, यहाँ पे क्या होता है? हाँ जी, ये इस पे यन मू, आप मैंने चार लफ्ज बोले थे यन मू, इनमें से आप यन मू आखिरी है वाओ, ये इदगाम हो रहा है। ठीक है, तो इदगाम गुना के साथ, गुना के साथ। अच्छा, अब ये है, ये देखे मिसाल आपके सामने। हाँ, ये क्या है? नून साकिन, ये इख्फा है। हाँ जी, क्योंकि ना तो ये हरूफ हल्किया है, ना ये लाम और रा है, और ना ये बा है। ठीक है, और इसी तरह यहाँ पे ये इजहार है। नहीं, इजहार कैसे है, ये साद हरूफ हल्किया में से है? Bismillahirrahmanirrahim. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَّا تَجْزِي نَفْسٌ نَفْسٌ سوری میں پھر شروع کرتی ہوں وَاتَّقُوا يَوْمًا لَّا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ. ایک منٹ آپ کو رہنمائی کر دوں کہ لمبا جب پیس لو درمیان میں ضرور پلان کرے کہ میں نے کہاں تک میرا اسٹیمنا ہے، کہاں پر میں رکنا ہے، اور رکتے وقت کیا رول اپلائی کرنا ہے. تو پہلے تو بات ہے کہ یوم اللہ نہیں ہے، یوم اللہ لام کے ساتھ الف ہے، تو ٹو سیکنڈ اس کو لمبا کریں گے، یوم اللہ وتقو یوم اللہ تجزی نفس عن نفس شیئا، اسٹیمنا بنا کے تو یہاں تک پڑھیں پہلے. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَّا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا. ٹھیک ہے، اب بے شک آپ ولا سے شروع کر کے شفا آپ پہ رک جائیں، بے شک چلو سمجھانے کے لیے ذرا اور پریکٹس ہو جائے گی، منہا عدل یہاں بھی رک سکتی ہیں، ویسے بتا رہا ہوں چھوٹا پیس ہے لیکن پریکٹس ہو جائے گی کہ کیسے ورک کرنا ہے. منہا سے سٹارٹ کروں میں؟ ولا ولا یقبلو منہا عدل ولا تنفعہا شفاعہ. اب اس میں جو ولا کے بعد یقبلو نہیں ہے، یقبلو یقبلو، اس کے بعد عدل عدل ولا، دیکھنا عدل ولا واؤ کی جو فتح اٹھنے دینا، اس کو سب نہیں اٹھنے دینا، عدلن ولا ولا یقبل منہا عدلن ولا تنفعہا شفاعہ. اب دوبارہ ٹرائی کریں ذرا، جو غلطیاں ہوئی اس کو دھیان رکھیں. ولا یقبل منہا عدلن ولا تنفعہا شفاعہ. جب تن کہنا ہے نا، فیس سمائی رکھے، گلائی میں نہیں اس کو لانا، تن کیونکہ تار نا جو باریک تھن لیٹر ہے، تو نون پر اخفا کرتے وقت اس کو گول نہیں کرنا. ٹھیک ہے، آگے چلیں. ولا ہم ینصرون، دوبارہ ذرا،
वला हुम युंसारून। अच्छा एक दफा जरा यहाँ से शुरू करें, वला तन फाउ आ से लेके युंसारून तक जाएं, तो मैं रुकना कहीं नहीं है। वला तन फाउ आ से लेके युंसारून तक, वला तन फाउ हा शफा आतु। नहीं रुक क्यों गई आप? नहीं चल ठीक है, सांस मुश्किल होता है। आप यहाँ पे वक्फ कर सकती हैं, वहाँ के पवाब पढ़ लें आप। नहीं नहीं मैंने यही इंतजाम करके दिखाना था, पढ़ते हैं स्टैमिना बना के पढ़ेंगे, पढ़ लेंगे इंशाल्लाह, ऐसी बात नहीं है। करंट ट्राई था वला तुम फाउहा, आवाज कट रही है। हाँ जी चले कोई बात नहीं, जज़ाकअल्लाह ने माशाल्लाह बहुत अच्छा, बहुत अच्छी ट्राई की है। तो अब ये है कि आज की जो हमारी सूरत है वो है सूरतुल फलक, तो आज इसकी हमने प्रैक्टिस करनी है। तो इसके लिए अब हम देखते हैं कौन दोस्त अपने आप को पेश करते हैं। फरत अहमद राजा सर, मैंने आपको अनम्यूट की, एक ये अनम्यूट किया, प्लीज एक्सेप्ट करें। वालेकुम सलाम जी, आप सूरतुल फलक प्लीज पढ़ें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। गुड माशाल्लाह। कुल अऊज़ु बिरब بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب، ما شاء الله، ومن شر النفاثات في العقد. फिल दोबारा पढ़ें आयत को, फिल ओकद ऊ का लंबा निकाल। ठीक माशाल्लाह। ये जज़ाकअल्लाह माशाल्लाह, पहली आयत दोबारा पढ़ें ना कुल से। कुल औजु बिरब्बिल फलक। ठीक है माशाल्लाह, आपने बहुत बहुत उम्दा पढ़ा। यहाँ जहाँ देखे ना, यहाँ भी इजहार का रूल था, बहुत आपने ख्याल रखा, यहाँ भी था, बहुत आपने ख्याल रखा, माशाल्लाह, वेल डन। और गलती का आमतौर पर होती है, शर्रिन नफासाती, यहाँ गलती नहीं की इन्होंने माशाल्लाह, ये भी बहुत अच्छा पढ़ा। आप हाफिज़े कुरान तो नहीं है? नहीं हाफिज़े कुरान तो नहीं है, लेकिन सीखता रहता हूँ। नहीं बहुत अच्छा पढ़ा माशाल्लाह, बहुत अच्छा। चले अब हम और दोस्त लेते हैं। Yes. सबीका महमूद साहब, ये फैमिली के साथ है, देखें प्लीज, मैंने एक्सेप्ट करें। अस्सलाम वालेकुम जी, पढ़े। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. ما شاء الله. क्या नाम है बेटा आपका? सबीका महमूद जी। सबीका, चले माशाल्लाह ठीक है, बहुत प्यारा पढ़ा आपने। अब अबान अबान आमिर साहब, मैं आपको अनम्यूट कर रहा हूँ, प्लीज एक्सेप्ट करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। आपने अभी पढ़ा?
हाँ जी हाँ जी नहीं फिर नहीं बेटे आपने पढ़ लिया फिर नहीं सॉरी चले मैं कोई और अच्छा चल सॉरी बाद में आप पढ़ लेना है। अहमद अहमद साहब मैंने आपको अनम्यूट किया प्लीज एक्सेप्ट करें। अस्सलामु अलैकुम अहमद साहब अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकल्लाह जी पढ़े प्लीज आप। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب फलक। इसमें बेटा मैं साथ साथ बता दूं आपको दोनों जगह जो लाम पर जज़म है ना आपने वो ठहर गए उस पर लंबी की आवाज को। लाम जज़म कहीं भी कुरान करीम में कहीं भी उस पर स्टे नहीं करना आवाज लंबी नहीं करनी सिर्फ एक सेकंड का उसको टच देना है। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक दोबारा बेटा कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक बिरब बिल फलक बिरब बिल फलक नो दोबारा बिरब बिल फलक बिरब बिल फलक बिरब बिल फलक दोबारा प्रोटोकॉल से कुल अऊज़ु बिरब बिल फलक आगे मिन शर्रि मा खलक ठीक है माशाल्लाह आगे वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब ये देखो बेटा कहीं है ना जो तनवीन आपके नीचे जो दो ज़ेर हैं उसके बाद है हमदा अलिफ इसे हमदा अलिफ कहते हैं ना तो ये हरूफ हल्के में से जो है हमदा उसके लिए आवाज यहाँ पर इजहार का रूल अप्लाई होगा गासिकिन इज़ा वक़ब दोबारा बेटा وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ بَرَأَ وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ اچھا اتنا ہی بولو غَاسِقٍ غَاسِقٍ بس اتنا بولنا اتنا بولنا تلاوت میں دوبارہ بولو غاسقين تلاوت کرو وامین سے وامین شر غاسقين اذا وقب اب ٹھیک ہے آگے بیٹا وامین شر نفاثات في العقد في العقد نہیں پھر لام جانا پر آواز لمبی ہو گئی في العقد باقی ٹھیک ہے ماشاءاللہ फिल औकद दोबारा ट्राई करो वमिन शर्रिन नफ्फासाति फिल औकद वो लंबा हो गया फिल औकद हाँ जी आगे चलो आगे अगली आयत वमिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद माशाल्लाह मजमू अच्छा पढ़ा आपने ये थोड़ी सी गलती बात हमें ठीक करनी है लाम जज़म एक एक आपका इजहार का रूल इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है और दूसरा ये जो आप यहाँ पे बहरहाल थोड़ी सी प्रैक्टिस आप करें तो आपका अच्छा बहुत कुरान हो सकता है माशाल्लाह किन पे भी इन्होंने वाल लंबी की आवाज से किन चले एक मैं और किसी को लेता हूँ ये नसरीन अख्तर साहब मैंने आपको अनम्यूट किया प्लीज एक्सेप्ट करें। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम सलाम प्लीज आप पढ़ें जो गलतियां अभी बताई गई है ना वो नहीं दोहरानी चाहिए यहाँ ठीक है चला اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. ما شاء الله बहुत अच्छा माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह सुजदा बहुत देखें अब फायदा तो इसका है कि आप सब लोग घर में इसकी अच्छी तरह प्रैक्टिस करें ताकि जब भी आप नमाज में ये सूरह पढ़ें तो पूरी तवज्जो के साथ के आप देखें कि कहाँ कहाँ गलतियां अमूमन लोगों ने की हैं आप उनको दुरुस्त करने की कोशिश करें तो मकसद यह है कि आप सब हमारा सारा कुरान करीम सब का अच्छा हो और हम जब भी तलावत करें तो पूरी तवज्जो के साथ करें इंशाल्लाह ताला इसी तरह हम इसकी प्रैक्टिस करते रहेंगे आप सबका बहुत शुक्रिया अगर कोई आपके जहन में सवाल है या कोई ऐसी चीज पूछना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पे मैसेज भेज सकते हैं और दूसरा मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि ये तमाम वीडियो अगले दिन YouTube पे अवेलेबल होती हैं आप हमारे YouTube चैनल पे जाके तो इनको दोबारा देख सकते हैं प्रैक्टिस कर सकते हैं तो बराए मेहरबानी इनको ज़रूर बार बार देखा करें ताकि आपको गलतियों की निशानदेही हो सके जहाँ जहाँ किसी भी पढ़ने वाले ने कोई गलती की है तो आप उसको देख के फिर उसको बेहतर अंदाज में सीख सकते हैं जज़ाकअल्लाह आप सबका शामिल होने का अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू